सुने हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान। जब हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौत का वक़्त करीब आया तो मलकुल मौत भी अंदर इजाज़त लेकर दाखिल हुए और आकर कहा अस्सलामु अलैकुम या रसूलल्लाह। आपने सलाम का जवाब दिया तो मलकुल मौत ने कहा कि या रसूलल्लाह, आप पहली हस्ती हैं जिन्हें मैं सलाम कर रहा हूँ। आपसे पहले मैंने कई नबियों की जानें निकाली हैं, किसी को सलाम नहीं किया। आप पहले हैं जिनको मैं सलाम कर रहा हूँ। या रसूलल्लाह, आप पहले हैं जिन्हें आपके रब ने कहा मेरे नबी से पूछ कर अंदर जाना, बगैर पूछे मत जाना। आप पहली हस्ती हैं। आपके रब ने कहा आना चाहे तो ले आना, वरना छोड़ के आ जाना। आपने कहा